ओहो हो। अस्सलाम वालेकुम। ये मीनारा यू टर्न पे ये बहुत शदीद पानी का दबाव है। ये यहाँ पे ये देख सकते हैं कि गाड़ियाँ भी फंस चुकी हैं। गाड़ियाँ जो है आगे से टर्न ले रही हैं और बाकी भी बहुत तेज़ पानी का दबाव है। ट्रैफिक जो है सुस्त रवि का शिकार है। पानी आ गया बहुत ज़्यादा, घर के अंदर भी बाहर भी। ये सब कुछ डूबा है। अल्लाह पाक अपना खुसूसी करम अता फरमाए।